नीम तेल का इस्तेमाल ऑर्गेनिक गार्डनिंग में बहुत ही आम है क्योंकि नीम तेल एक बहुत ही अच्छा इंसेक्टिसाइड और फंगिसाइड रहता है इसलिए इसको ऑर्गेनिक गार्डनिंग में आमतौर पर यूज करा जाता है तो मार्केट में जो नीम ऑयल मिलते हैं वो दो तरह के रहते हैं एक जो रहता है वो वाटर सोलबल नीम ऑयल रहता है और दूसरा नीम ऑयल जो रहता है वो पानी में सोलबल नहीं होता है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास सोल्यूबल नीम ऑयल नहीं है तो हम कैसे जो इन नीम ऑयल है उसको सोल्यूबल कैसे करें फिर हम उसको अच्छी तरीके से गार्डन में अपने स्प्रे कर सकते हैं ऑर्गेनिक गार्डनिंग को बढ़ावा देने के लिए आप इस वीडियो को सभी सोशल मीडिया पर जरूर शेयर कीजिएगा इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि हम जो इंसोल्यूबल नीम ऑयल है उसको सोलबल कैसे करें मैं चाहूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि सब्सक्राइब करने से जब भी कोई नया वीडियो टिप्स या आइडिया इस चैनल पे पोस्ट होगा तो वो आपको सीधे मिल जाएगा और साथ ही सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है इसलिए आप बेझिझक होके सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने का लिंक यहाँ पर दिया हुआ है यहाँ पर जाइए इसको क्लिक करिए तो अपने आप सब्सक्राइब हो जाएगा फिर जब भी कोई नया वीडियो या आइडिया या टिप इस चैनल पे पोस्ट होगा तो वो आपको सीधे मिल जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं कि हम जो इन ऑयल मार्केट में मिलता है उसको अपने गार्डन में स्प्रे करने के लिए सोल्यूबल कैसे करें मार्केट में दो तरह के नीम ऑयल मिलते हैं पहला वो रहता है जो वाटर सोल्यूबल रहता है और दूसरा जो कि पानी में घुलता नहीं है तो इस वीडियो में आप आज जानेंगे कि अगर आपके पास सोल्यूबल नीम ऑयल नहीं है तो हम जो इन नीम ऑयल है उसको स्प्रे करने के लिए सोल्यूबल कैसे करें आमतौर पर तेल और पानी आपस में क्योंकि तेल और पानी आपस में डिसोल्व नहीं होते हैं तो मैं आपको एक तरीका बताऊंगा बहुत ही आसान सा जिससे आप भी आसानी से जो इन नीम ऑयल है उसको सोलबल बना सकते हैं और अपने ऑर्गेनिक गार्डनर में उसको स्प्रे कर, कर उस नीम ऑयल का फायदा ले सकते हैं और ये तरीका बहुत ही असरदार है जो अनसोल नीम ऑयल है उसको सोलबल बनाने के लिए आपको कुछ चीजों की आवश्यकता पड़ेगी सबसे पहली चीज है थोड़ा सा पानी ले लीजिए फिर आपको नीम तेल चाहिए फिर एक थोड़ा सा माइल्ड लिक्विड शैम्पू या डिश वॉश और एक आप ग्लास ले लीजिए और साथ में आपको एक चम्मच की आवश्यकता पड़ेगी क्योंकि हम इसको नीम ऑयल को और जो लिक्विड सोप है उसको पानी के साथ मिलाएंगे इसके द्वारा अनसोलेबल नीम ऑयल को पानी में घोलने के लिए मैं करीब पांच एम नीम ऑयल लूंगा और फिर इसमें मैं एक माइल्ड जो डिश या एक माइल्ड शैम्पू है उसको मिक्स कर दूंगा तो मैं इसमें से कुछ बिंद तो मैं इसमें कुछ बूंदे जो माइल्ड शैम्पू या डिश वॉश है उसकी इसमें मिला देता हूं फिर इसको मिक्स कर दूंगा तो मैंने कुछ बूंदे इसमें डाल दी है और अब इसको मिक्स करने के बाद मिक्स करने पर इसका रंग अब मिल्की हो गया है और इसमें जो हमने डिश वॉश मिलाया था उसको इस नीम ऑयल में ऐड करने से या आसानी से आप इसको इंसेक्टिसाइड या फंगीसाइड के रूप में अपने पौधों में डाल सकते हैं और अब आप देखिए ये इसमें मिक्स हो गया है नीम ऑयल डिश वॉश डिश वॉश और नीम ऑयल दोनों मिक्स हो चुके हैं अब अब हम इसका पानी मिला के सीधे ही किसी स्प्रे इस बोतल में डालकर पौधों में स्प्रे कर सकते हैं तो अब मैं इसमें थोड़ा और पानी मिला देता हूं तो देखिएगा आप ये एकदम मिल्की रंग का हो जाएगा अब थोड़ा पानी मिला देते हैं इसमें। जैसे आप देख रहे हैं ये पूरा एक ए, मिल्क की तरह हो गया है व्हाइट और अब हम इसको स्प्रे इस बोतल में डालकर सीधे ही पौधों में डाल सकते हैं तो नीम ऑयल में माइल्ड डिश वाशर या माइल शैम्पू मिलाने से ये पूरी तरीके से सोलिबल हो जाता है और एक मिल्की सोल्यूशन तैयार होता है अब आप इसको डायरेक्टली ही किसी स्प्रे बोतल में डालकर अपने गार्डन के पौधों में स्प्रे कर सकते हैं और ये बहुत ही इफेक्टिव रहेगा क्योंकि इसमें हमने जो माइल्ड शैम्पू या डिश वॉश मिलाया है उससे पत्तों पर फैल जाएगा और इसका जो असर है वो भी बहुत अच्छा रहेगा तो अनसोलूबल ग्रीन ऑयल को सोल्यूबल बनाने वाला वीडियो आपको कैसा लगा इस वीडियो को लाइक कीजिएगा साथ ही इस वीडियो को अन्य ऑर्गेनिक गार्डनिंग करने वालों से शेयर जरूर कीजिए और साथ ही में आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे इसी जगह पर किसी नई जानकारी के साथ तब तक आप अपने घर में गार्डनिंग का मजा लेते रहिए